इस डायग्राम को समझने में हमको थोड़ा समय लगेगा, बट ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. ओके, लेट से यू स्टार्ट विथ कॉम्पोजिशन ए. वी स्टार्ट विथ कॉम्पोजिशन ए. लेट जूम इन टू इट. ठीक है, एवरीबडी पे वेरी वेरी क्लोज अटेंशन. राइट, यहां समझना ही समझना है बस. नाउ सी, इफ यू आर मूविंग अलोंग दिस, इफ इट इज कूलिंग इट विल मूव अलोंग दिस अपोजिट ऑफ फर्स्ट राइट, बिकॉज दिस इज फर्स्ट राइट प्लस लिक्विड वाला फील्ड, सो ओनली फर्स्ट राइट विल फॉर्म. एनी वन हैज अ डाउट हियर? सो नाउ यू आर रीचिंग फ्रॉम हियर टिल दिस पॉइंट बी, फर्स्ट राइट बन चुका होगा, कुछ कुछ फर्स्ट राइट बन चुका होगा. नाउ यू हैव हिट द पेरिटेक्टिक पॉइंट. राइट, पेरिटेक्टिक पॉइंट इन इन दिस फिगर विल बी अ लाइन. ये जो लाइन दिख रही है, दिस लाइन इज कॉल्ड पेरिटेक्टिक. ये जो लाइन जा रही है, क्लियर? सो वॉट विल हैपन नाउ, वंस इट हैज रीच्ड पॉइंट बी, फ्रॉम हियर इट हैज रीच्ड पॉइंट बी, नाउ वॉट विल हैपन along this line? What will happen? What is the peritectic reaction? What is the reaction of peritectic? First right will react with liquid to form enstatite. Everybody clear on this point? Deepak, samajh mein aa rahi hai? Now what will happen? It will keep on moving in this direction and enstatite banta jayega. Yes or no? और फर्स्ट राइट और लिक्विड खत्म होते जाएंगे. इट विल रीच, गो ऑन मूविंग एंड इट विल रीच पॉइंट सी. राइट, नाउ व्हेन इट रीचेस पॉइंट सी, सम एंसरटाइट हैज फॉर्म्ड एंड नाउ व्हाट विल हैपन? हाउ मेनी फेजेस आर देयर नाउ एट पॉइंट सी? फर्स्ट राइट है सिस्टम में, एंसरटाइट है सिस्टम में, liquid is there in the system, but at point C anorthite will also start to precipitate, right? Because this field is of anorthite plus liquid. Yes or no? At point C anorthite will also start to precipitate. So kya equation banegi? Abhi tak kya equation thi? Fosterite plus liquid was converting into enstatite, right? Now anorthite will also start to form. Is this making sense? Because phosphorite plus liquid is forming enstatite, and from this liquid anorthite also starts to precipitate as it reaches point C. Yes or no? Because it is touching the anorthite field also, means the temperature at which anorthite crystallizes, it has reached that point. Now tell me, what is the degree of freedom at point C? How many phases are there? 1, 2, 3, and 4. So again it is 3 minus 4 plus 1. Manchita, first right freedom is 0. Until the liquid is completely finished off, it will remain at this point. And when liquid is finished off, there are 3 phases again. What are the 3 phases? First right, enstatite, and anorthite. Clear? It will cool down and it will come back to this A composition in the solid form and cool. Yes or no? Is this anyone who has not understood this process? What is the reaction here? Again, I am telling you, the reaction here from A to B. What is the reaction? Liquid 1 gives phosphorite plus liquid 2. It's a continuous reaction. From B to C, the reaction is phosphorite plus liquid gives enstatite, right? Or you can say liquid 1 plus liquid 2, because liquid change hota rahega every time. So phosphorite plus liquid 1 gives enstatite plus liquid 2 till the point C, right? Now when it reaches point C, what is the reaction? Is still phosphorite, so enstatite banata rahega na.
First right, because it is touching the Einstein field, it is on peritectic only. This point C is on this peritectic line. So still this reaction will go on. First right plus liquid forms anorthite. But now the liquid that is remaining is forming anorthite, and this reaction will keep on going until the liquid is finished off. Finally, you will have the solid of this composition. When the liquid is finished off, it will come to this, because अब तो पूरा का पूरा मतलब जितना एंसिटाइट उसमें बना था वो तो बन ही जाएगा. सी इज या यहाँ पे ऐसा यूटेक्टिक डिफाइंड नहीं है ऐसे, बट यू कैन कॉल इट अ यूटेक्टिक बिकॉज इट इज अ इनवेरिएंट पॉइंट. या इट इज अ यूटेक्टिक, नो डाउट. यस, तीन कंपोनेंट, चार फेजेस, डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो, 3 - 4 + 1 = 0. ओके गाइज, नाउ लेट्स टेक अ स्टेप अगेन. ये पार्ट सबको क्लियर है. नाउ टेल मी, व्हाट इफ योर कॉम्पोजिशन इज एट पॉइंट ई. इफ इट इज एट पॉइंट ई, विच साइड इट विल गो? इट्स अ वेरी स्मार्ट क्वेश्चन, प्लीज आंसर स्मार्टली. If your composition is at point E, which direction it will go? How many of you think that E will move towards point F? Towards G. अरे G और F तो एक ही है ना. Manashita don't think so. Okay. Mukta also thinks F. Manashita, what do you think where it should go? Everybody, Shonai thinks F, Akham thinks F. एक मिनट, इशिका what do you think? Anil, which side it will go? Okay, let's go logically here. ठीक है, everybody लिखना बंद करो, सुनो. ठीक है, स्टिल एफ राइट. अब सुनो, एफ इज रॉन्ग, एफ की तरफ नहीं जाएगा वो. बट अब कहां जाएगा ये आप मुझे बताओगे कैसे. देखो, सब कुछ भूल जाओ, जितनी लाइन दिख रही है सब भूल जाओ. बस मुझे ये बताओ कि ई किस फील्ड में है. फर्स्ट राइट की फील्ड में है, एंसरटाइट की फील्ड में है, एनॉर्थाइट की फील्ड में है, कि क्रिस्टोबलाइट की फील्ड में. फॉरगेट ऑल द लाइंस दैट यू सी एंड जस्ट टेल मी इन विच फील्ड इज द ई पॉइंट. फर्स्ट राइट राइट. मानसिता, दिस इज द एंसरटाइट फील्ड, ये अंदर वाला है, एंसरटाइट प्लस लिक्विड. ओके, so it is in first right field. Everybody agree to this, everybody right? Manchita agreed right? It is in first right field. मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं ये जोर देके, क्योंकि फिर आगे भूलोगे नहीं आप कभी. ओके, इफ द टेम्परेचर ड्रॉप्स नाउ वेयर इट शुड गो? लॉजिकली बताओ, पेरियोरिटेक्टिक भूल जाओ. कोई भी पॉइंट अगर एंस्टाइट की फील्ड में है तो किस तरफ जाना चाहिए उसको? जैसे ए था तो ए किस तरफ जा रहा था? ए बी की तरफ जा रहा था राइट, ए बी की तरफ जा रहा था. उसको बी की तरफ मत बोलो, उसको ऐसे समझो ना कि फर्स्ट राइट से एग्जैक्टली अपोजिट जा रहा है वो. दिस वॉज द लॉजिक राइट. इट विल गो अपोजिट फ्रॉम फर्स्ट राइट बिकॉज फर्स्ट राइट निकलता जा रहा है सॉलिड के फॉर्म में. बाकी दोनों का कॉम्पोजिशन नहीं चेंज होना चाहिए. कुछ चमक में आया, कुछ कुछ समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? जिसकी फील्ड में हो एग्जैक्टली उससे अपोजिट भेजते थे हम लिक्विड को, बिकॉज केवल वही खत्म हो रहा है लिक्विड से. फर्स्ट राइट अगर क्रिस्टलाइज होता जाएगा तो ओनली फर्स्ट राइट विल रिड्यूस इन द लिक्विड. कैन एवरीबडी एग्री ऑन दिस?
right? That was the that is what logic dictates. It should go like this, yes or no? Am I making sense to every one of you? तो देखो आंख बंद करके F नहीं बोल देना कि कोई भी स्ट्रेट लाइन दिखी तो F बोल दिया. लॉजिक ये कहता है मानसिता, इशिका, मुनमुन कि जिसकी फील्ड में हो उससे एग्जैक्टली अपोजिट जाएगा ना लिक्विड, क्योंकि वही निकलता जा रहा है, बाकी दोनों चेंज नहीं करने, राइट? बाकी जो भी जिसकी फील्ड में है यही किया है ना हमने अभी तक. ए था तो हमने फॉस्टराइट से एकदम अपोजिट भेजा उसको, यस नो? यहां पे भी यही करना चाहिए. अब देखते हैं क्या होता है. अब यहां पे ध्यान दो, वेरी इंटरेस्टिंग विल स्टोरी विल हैपन हियर. क्या देखो, इतने ड्यूरेशन के लिए क्या बनेगा जब वो इस पॉइंट पे मिलेगा जाके? फॉस्ट्राइट बनेगा, यस ऑर नो? राइट, यस ऑर नो? तो इतना सारा जो लिक्विड था, लेट से इतना सारा लिक्विड था, उसमें से मानसिता थोड़ा सा फॉस्ट्राइट बन जाएगा इस लेंथ के हिसाब से. इसको मैं के पॉइंट मान लेता हूं, यस ऑर नो? अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? निकल भी आएगा, यस ऑर नो? कोई दिक्कत नहीं, इजीली निकल आएगा वो, ठीक है? तो सॉलिड कितना बनेगा? ई के, आप निकाल सकते हो ना, ई के डिवाइडेड बाई फॉस्टराइट इन के इंटू 100. ये तो निकाल, ये तो इजी समझ ही गए होगे ये तो आप, यस ऑर नो? एवरीबडी एग्री विद दिस कि दिस इज वेरी लेस, ई के लेंथ इज वेरी लेस, तो परसेंटेज फॉस्टराइट दैट हैज फॉर्म्ड इज वेरी लेस. एवरीबडी एग्रीज ऑन दिस. नाउ एज सून एज इट रीचेस पॉइंट के, वॉट विल स्टार्ट टू फॉर्म? एंस्टाटाइट, यस ऑर नो? डिग्री ऑफ फ्रीडम अगेन 1, एंड नाउ इट विल मूव अलोंग दिस डायरेक्शन. यहां से ये वाली राह पकड़ लेगा, यस ऑर नो? सो क्या रिएक्शन हो रही होगी अलोंग दिस लाइन? रिएक्शन हो रही होगी फॉस्टराइट प्लस लिक्विड विल गिव यू एंस्टाटाइट प्लस लिक्विड 2, इसको लिक्विड 1 कर लेते हैं, प्लस लिक्विड 2. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? एवरीवन, मानसिता, इज इट क्लियर? नाउ अब मुझे सोच के बताओ, सोच के बताना, फॉस्टराइट पहले खत्म होगा या लिक्विड? फॉस्टराइट खत्म होगा, यस ऑर नो? बिकॉज बहुत कम है, लिक्विड बहुत ज्यादा है, केवल ई के लेंथ के प्रोपोर्शनल फॉस्टराइट बना है. इशिता समझ में आ रहा है? इशिका, सॉरी, अनिल, अखम, एवरीबडी, शोनाई, राइट? नाउ अगर ये खत्म हो जाता है, अच्छा इस समय बताओ कितने फेजेस कितने हैं यहाँ पे? लिक्विड, एंसेटाइट एंड फॉस्ट्राइट, तो तीन फेजेस हैं, राइट? तीन कंपोनेंट थे. डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना था? 1, यस ऑर नो? क्लियर है ये? तभी लाइन के अलोंग चल रहा था, राइट? एफ पॉइंट पे मान लो फॉस्ट्राइट खत्म हो जाता है. एवरीबडी पेइंग अटेंशन, अटेंशन पे करो, यहां पे जरूरी है ये. एफ पॉइंट पे फॉस्ट्राइट खत्म, कितने फेजेस बचे? 2 फेजेस बचे. व्हाट इज द डिग्री ऑफ फ्रीडम? 3 - 2 + 1, व्हाट इज द डिग्री ऑफ फ्रीडम? टू. So degree of freedom is 2. What does this tells you? Now the liquid is free to leave this line,
राइट, यूनिवेरिएंट से डाइवेरिएंट हो गया ना, तो अब लाइन के अलोंग चलना उसकी कोई मजबूरी नहीं है, इट कैन लीव द लाइन एंड कम टू इनटू द फील्ड. ओके, एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड दिस, कितना इंटरेस्टिंग और कितना लॉजिकल है ये. ठीक है, अच्छा, एफ पॉइंट पे अगर कॉम्पोजिशन क्या है, लिक्विड प्लस एंस्टाटाइट, यही है, यस नो, फॉस्फाइड खत्म हो चुका है, अब लिक्विड ऐसे टेम्परेचर पे है कि सीधे एंस्टाटाइट बनेगा इससे, बिकॉज इट इज इन दिस फील्ड. लिक्विड से डायरेक्ट एंसरटाइट बनेगा, लिक्विड वन प्लस एंसरटाइट विल गिव यू एंसरटाइट प्लस लिक्विड टू, यस नो, जैसे यहां पे हो रहा था, लिक्विड प्लस लिक्विड गिव्स फॉस्फाइड प्लस लिक्विड, वैसे ही. एवरीबडी फॉलोइंग दिस? अब ये एफ पॉइंट से किस डायरेक्शन में जाएगा? एफ पॉइंट से ये किस डायरेक्शन में जाएगा, सोच के बताना, ये फिर से सोच के बताओ. मानचिता, दीपक, मुक्ता, सोनई, सैयद, एवरीवन, सोच के बताओ किस डायरेक्शन में जाएगा अब ये एफ पॉइंट से. टेल मी. जी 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 क्यों, एक रीजन दे दो क्यों. ठीक है, जी जी की तरफ क्यों जाएगा, एसआई की तो बात ही नहीं करो, एसआई तो अभी छोड़ो ही, एसआई की तो बात ही नहीं करनी है अभी, एसआई की फील्ड ये है, ये तो इसके तो आसपास भी नहीं है वो. जी, अच्छा, एफ फॉस्फाइड इज नॉट देयर, फॉस्फाइड नहीं है, ठीक है, सो टेल मी अखम, व्हाई इट इज नॉट गोइंग लाइक दिस, व्हाई इट इज गोइंग टुवर्ड्स जी ओनली. लिक्विड प्लस एंस्टाइट गोज टू यूटेक्टिक, अरे तो यूटेक्टिक तो ऐसे भी जा सकता है ना, ये लाइन भी तो जा सकती है, यस नो, व्हाई इट इज गोइंग अलोंग दिस लाइन ओनली, विच पाथ, हु इज डिफाइनिंग दैट पाथ. इट इज द सेम लॉजिक वाई ई वॉज गोइंग अलॉन्ग दिस, ई इस तरफ जा रहा था ना, ई वाला पॉइंट, सेम लॉजिक लगा के बताओ एफ इस तरफ क्यों जा रहा है. एवरीबडी, अवे फ्रॉम एंस्टाटाइट, नॉट फील्ड, प्योर एंस्टाटाइट, राइट, सोनई, मानचिता, सबको क्लियर हुआ ये? देखो प्योर एंसरटाइट कहां पे, मैंने क्लियर कर दिया, प्योर एंसरटाइट कहां पे, ये है, दिस इज प्योर एंसरटाइट, जैसे ये वाला प्योर फॉस्फाइट था, जैसे ये प्योर फॉस्फाइट था वैसे ये प्योर एंसरटाइट का लाइन पॉइंट है, यस और नो एवरीबडी. Any composition that is forming ensertite will go directly away from this, directly away from this point. So, ab yahan se ek line banaoge that will go directly away. So, F se jo line directly away jayegi, wo G ki taraf hi to jayegi. Let's go in. So, ab yahan se aap is taraf chale. You started moving in this direction, right?
from F. What is the reaction? Reaction is liquid 1 is forming n-statide plus liquid 2. Phosphatide to khatam ho chuka hai. Yes or no? And you are no longer in the phosphatide field, so phosphatide banega bhi nahi. Yes or no? अब तुम जैसे जैसे इस तरफ जाओगे एंसेटाइट बनता जाएगा बनता जाएगा बनता जाएगा बनता जाएगा बनता जाएगा एंड यू विल हिट दिस पॉइंट. ये पॉइंट जो जी है, इसको जी बोला था ना हमने, राइट राइट. दिस पॉइंट इज जी. जैसे ही इस पॉइंट को हिट करेगा क्या बनेगा? व्हाट विल अगेन स्टार्ट टू फॉर्म? नॉट अगेन. व्हाट विल स्टार्ट टू फॉर्म? Anorthite, of course, because this is anorthite plus liquid wala field, right? So equation becomes what? Liquid 1 is now giving n-statide plus anorthite plus liquid 2. Yes or no? Very logical. Now, how many phases are there again? 3 phir se ho gaya na? Liquid, n-statide and anorthite. तो 3 माइनस 3 प्लस 1 अगेन डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 1. सो इट हैज टू फॉलो अ लाइन. इट विल फॉलो दिस लाइन कोटेक्टिक एंड ऑल अलोंग दिस लाइन एनसेटाइट विल ऑल्सो कीप ऑन फॉर्मिंग एंड ऑर्थाइट विल ऑल्सो कीप ऑन फॉर्मिंग बिकॉज इट इज इन टच विद बोथ द फील्ड. आपको ये सब जो पढ़ा रहा हूं मैं लॉजिकल लग रहा है ना? इससे आप इस तरफ आते जाओगे यू विल फॉलो दिस कोटेक्टिक कोटेक्टिक एंड यू विल रीच दिस पॉइंट. नाउ एट दिस पॉइंट हु विल ज्वाइन द पार्टी? क्वार्ट्ज बट इन द फॉर्म ऑफ ट्रिडिमाइट, राइट? बिकॉज दिस इज क्वार्ट्ज बट ट्रिडिमाइट, उसका पॉलीमॉर्फ इज ट्रिडिमाइट SiO2, राइट? सो नाउ हाउ मेनी, व्हाट इज द रिएक्शन? लिक्विड इज फॉर्मिंग SiO2 plus n-statide plus anorthite. Now there are 4 phases. Again, Manchita, degree of freedom is 0. And because degree of freedom is 0, it will stay at this point. It will not move. Right? It will not move until all the liquid is finished. And finally, you are left with SiO2 plus n-statide plus anorthite. Is this clear? Is this making sense to everyone? No. कहाँ पे रह गया बताओ? Which part is not clear? So when you reach G point, anorthite starts to form. Right? Degree of freedom becomes 1. It starts moving this side towards lowering temperature. It reaches this point, which is like a eutectic point D. Now from the liquid, SiO2 also starts to form. The polymorph is tridymite. And it will remain here because degree of freedom is 0. It will remain here till the liquid part is finished off. Then again 3 phases, tridymite and n-statide and anorthite, right? And then you cool it again. Finally, you will have SiO2, n-statide and anorthite in the system. Solve this question. I want everyone to attempt this question. The figure shows liquidous phase relation in phosphatide anorthite silica system जो हमने अभी देखा. Add 1 bar pressure from the options given below. Identify the correct reaction that takes place at the isobaric invariant point P. So everybody can see point P there, जो हमारे में C था. Can everybody see the point P in this figure? And now just think. Okay. Deepak thinks it's point, it's option B.
अखम थिंक्स इट्स ए. ओके इशिका, मानसिता, मुनमुन, मुक्ता, सोनई, सैयद. ओके मुक्ता थिंक्स इट्स ए. मानसिता ऑल्सो थिंक्स इट्स ए. इशिका आई एम स्टिल वेटिंग. शोनई, आई एम स्टिल वेटिंग फॉर योर आंसर ऑल्सो. दिस इज अ 2 मार्क्स क्वेश्चन फॉर गेट एग्जाम. 2 मार्क्स. सी पॉइंट पी की बात हो रही है तो आंख बंद करके ऑप्शन डी तो काट ही दो, ठीक है, बिकॉज पॉइंट बी में सिलिका वाली फील्ड आ ही नहीं रही, राइट? सिलिका फील्ड इज नॉट टच्ड बाय पॉइंट बी. ओके सो देर विल बी नो सिलिका पॉलीमॉर्फ. ये क्लियर है? आंसर इज आइदर ए बी और सी. ओके लेट्स सी द लिक्विड एट पॉइंट पी पे. जो भी लिक्विड पहुंचा है वो या तो यहां से पहुंचा है, राइट? मतलब यहां से, सॉरी, ऐसे डायरेक्टली ऐसे पहुंचा है या यहां से होके ऐसे पहुंचा है. यस और नो? इन एनी केस देयर विल बी फर्स्ट राइट इन द सिस्टम. चलो मान लो यहां से पहुंचता है तो फर्स्ट राइट इज हियर, आंसर टाइट. And at it, as it reaches point P, an orthite will start to form. But phosphorite is taking part as a reactant to convert into anstatite plus making liquid 2. Let's say this is liquid 1 along this line. When it reaches P, liquid also converts, starts to convert into anorthite. So finally the equation is liquid, because the equation stops, means the point stops here, right? This is invariant now. Point P is invariant. So you cannot have liquid on the product side. Can you agree on this? You will not have liquid on the product side. What are the products here? Anstatite is the product. Plus anorthite is the product, right? Phosphorite is a product, but phosphorite is also taking part in reaction to convert into anstatite. Yes or no? So phosphorite will be along with liquid here, because it is taking part in the reaction. This reaction shows that phosphorite is helping, or phosphorite is reacting with liquid to form anstatite. If you write phosphorite here, what does this mean? If you write phosphorite on the product side, this means liquid se phosphorite ban raha or liquid se anstatite ban raha? Nahi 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 nahi. Liquid se anstatite nahi ban raha. Liquid or phosphorite mila ke anstatite ban raha hai. Right? Peritactic yahi hai. So phosphorite reactant side hona hi padega. Yes or no? मानचिता, ये क्लियर होता है? फॉस्फाइट उस तरफ नहीं जा सकता, क्योंकि फिर लगने लगेगा कि लिक्विड से डायरेक्टली एंसेटाइट बन रहा है, जो कि होता है, लेकिन इस फील्ड में, इधर पे, ये पेरिटेक्टिक में नहीं होता. पेरिटेक्टिक में हमेशा लिक्विड फॉस्फाइट से रिएक्ट करके ही एंसेटाइट बनाता है. तो ये रिएक्शन होनी चाहिए, यस और नो? ये रिएक्शन किस ऑप्शन में है? लिक्विड प्लस फॉस्फाइट. तो यहां ये पहली गलत है. लिक्विड प्लस फॉस्फाइट गिव्स एनोर्थाइट. ये बी इज करेक्ट. सी ऑप्शन में एनोर्थाइट को भी एंसेटाइट बना दिया. इसका मतलब है कि लिक्विड फॉस्फाइट और एनोर्थाइट के साथ एंसेटाइट बनाता है, जो कि गलत है. सबको समझ में आया ये? सबको?
अभी तक हमने ये कहानी देखी, आप लोग ध्यान दो इस चीज पे, अभी तक हमने ये कहानी देखी कि लिक्विड प्लस फॉस्फोराइट में या तो फॉस्फोराइट ज्यादा होता है तो लिक्विड खत्म हो जाता है, या तो लिक्विड ज्यादा होता है तो फॉस्फोराइट खत्म हो जाता है। बीच में एक ऐसा पॉइंट भी आएगा ना कि दोनों एकदम एग्जैक्टली बराबर होंगे, एक साथ खत्म हो जाएंगे। यस और नो? होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना तो चाहिए। होना चाहिए ना। एक ये लाइन दिख रही है आपको, कैन एवरीबडी सी दिस लाइन? कैन एवरीबडी सी दिस लाइन जो एक्चुअली इस ट्राइंगल में भी बनी हुई है? इस लाइन का मतलब क्या है? इस पॉइंट पे जो भी कॉम्पोजिशन होंगे, अगर कॉम्पोजिशन आपका इस लाइन पे कहीं लाई करता है, जैसे यहां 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 या यहां या यहां, कहीं भी इसमें कहीं भी लाई करता है, इट इज लाइक कि इट इज एग्जैक्ट अमाउंट। समझ में? एग्जैक्ट अमाउंट मतलब जैसे मैं इस पॉइंट को ले लूं तो क्या होगा, पहले ये इस तरफ फर्स्ट से दूर जाएगा। ये सुनो, दिस पॉइंट विल मूव लाइक दिस अवे। इट विल मेक फर्स्ट राइट हियर, राइट? And after making first right, it will move in this line, in this according to ऐसे जाएगा। सॉरी, यस और नो? एग्जैक्टली एट दिस पॉइंट, मतलब लिक्विड प्लस फॉस्टराइट जो एंसराइट बना रहा था, एग्जैक्टली उसी अमाउंट में खत्म हो जाएंगे। समझ में आए? दिस इज एग्जैक्ट प्रोपोर्शन। इज इट मेकिंग सेंस? दिस इज प्योर एंसरटाइट। जैसे पेरीटेक्टिक याद है तुमको, पेरीटेक्टिक में ये फॉस्टराइट था, मुनमुन ऐसे फॉस्टराइट था, यहां पे एक प्योर एंसरटाइट की लाइन थी, वही है ये। रिमेंबर दिस पेरीटेक्टिक? तो इन दिस पेरीटेक्टिक ऑल्सो यू सी द टेम्परेचर वॉज स्लाइटली लेस फॉर पेरीटेक्टिक देन प्योर एंसरटाइट। दिस इज पेरीटेक्टिक पॉइंट एंड दिस इज प्योर एंसरटाइट। मानसिता, क्लियर हुआ? सेम सेम थिंग यहां पे दिखा रहा है। मुनमुन, एंसरटाइट फील्ड, एनर्थाइट फील्ड की चलो बात कर लेते हैं, कुछ नहीं होगा उसमें। देखो क्या होगा, मान लो तुम यहां पे हो, लेट्स से यू आर हियर, वेयर इट विल गो? सिंपली क्वेश्चन हो गया ये तो। इट विल गो डायरेक्टली अवे फ्रॉम एनोर्थाइट बिकॉज इट इज एन एनोर्थाइट फील्ड। यस मुनमुन, एंड फ्रॉम हियर इट विल गो टिल हियर एट सी पॉइंट, बिकॉज देखो इधर से इधर तक एनोर्थाइट बनेगा, यहां से यहां तक एनोर्थाइट और फॉस्फोराइट दोनों बनेंगे, सी पे एनसाइट भी बनने लगेगा और पेरिटेटिक वाली रिएक्शन भी शुरू हो जाएगी बिकॉज लिक्विड भी है फॉस्फोराइट भी है, सी पे तो वही काम होगा। सबको ये बात है सर, प्योर एंसराइट वाला लाइन, हाँ इस पे बना लो, यहां पे रखना है पॉइंट, हाँ यहां पे रख लो, तो फिर लाइन बनी हुई है, ऐसे ही आएगा टिल दिस पॉइंट, इतनी डिस्टेंस तक क्या बनेगा? एनोर्थाइट बिकॉज इट इज एन एनोर्थाइट फील्ड। इतनी डिस्टेंस के बाद इट विल मूव टूवर्ड्स सी, मतलब अब लाइन यूनिवेरिएंट हो गया, सो इट विल मूव लाइक दिस टिल पॉइंट सी। व्हाट विल फॉर्म इन दिस रीजन? व्हाट विल फॉर्म? फर्स्ट राइट प्लस एनोर्थाइट। यस और नो मुनमुन?
अभी कुछ नहीं, अभी तो इंसेक्टाइड शुरू भी नहीं हुआ, प्योर व्योर कुछ नहीं, वो लाइन केवल कॉम्पोजिशन बता रही है, जो डैश लाइन है ना वो बस कॉम्पोजिशन बता रही है कि उस पे हुआ। अब देखो उसका मतलब क्या समझो, अब सी पॉइंट पे आ गए, अब एंसराइड बनना शुरू होगा, यस और नो। अब इसका मतलब ये है कि अब लिक्विड और फॉस्फाइड एक साथ खत्म खत्म होंगे, तो फाइनली एंसरटाइट और एनॉर्थाइट ही बचेगा, समझ रही हो। इस लाइन पे होने का मतलब है कि लिक्विड और फॉस्फाइड दोनों एक साथ खत्म होंगे, बस यही मतलब है इसका। दे आर द कॉम्पोजिशन दैट बिकॉज एट दिस, अच्छा एक चीज सोच के बताओ ना, इस ट्राइंगल की अगर हम बात करें तो इस पे यही तो पता चल रहा है, राइट। इस ट्राइंगल का यही तो मतलब है ना कि इस पे एनॉर्थाइट को छोड़ के इन दोनों का कॉम्पोजिशन, कॉम्पोजिशन जो एफओ और SiO2 का है वो सेम है। इस लाइन पे एफओ और SiO2 का कॉम्पोजिशन सेम है कि नहीं, राइट। और वो कॉम्पोजिशन यहां से देख के पता चल रहा है ना, वो कॉम्पोजिशन एग्जैक्टली एंसरटाइट बनाने के लिए सही प्रोपोर्शन है, मतलब पूरा पूरा प्रोपोर्शन SiO2 बना देगा, एंसरटाइट बना देगा, यही तो सॉलिड है। देखो अगर कॉम्पोजिशन इधर हुआ तो थोड़ा फॉस्फाइड बच जाएगा, अगर कॉम्पोजिशन इधर हुआ तो थोड़ा लिक्विड बच जाएगा, लेकिन अगर एग्जैक्टली इस लाइन पे हुआ तो बराबर खत्म होंगे दोनों। तो इस लाइन का मतलब क्या है, इस लाइन एंसरटाइट को मीट कर रही है ना, मतलब एफओ और SiO2 इस रेशियो में रहे अगर तो पूरा एंसरटाइट बन जाएगा। अच्छा मुझे एक बात बताओ, चलो चलो एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ठीक है। ये कॉम्पोजिशन है, चलो दिस इज द कॉम्पोजिशन के, किस तरफ जाएगा ये बताओ, पूरा प्रोसेस बताओ मुझे क्या होगा इसमें। दो पूछूंगा मैं, अवे फ्रॉम SiO2, वेरी वेरी गुड, दिस इज द बेसिक थिंग दैट यू हैव टू डू, रिमेंबर ऑलवेज SiO2 से दूर चलते हैं, राइट। किसी को डाउट है इसमें, नहीं होना चाहिए, अगर है तो ऐसे आएगा, ये सुनो। अब मुझे बताओ, साफ साफ बताओ, ये एल हो गया मान लो, ठीक है, लेट्स से दिस पॉइंट इज एल, सो के एल में क्या बनेगा, थोड़ा और प्रिसाइज हो जाओ, ठीक है, क्वार्ट्स मत बोलना, क्या बनेगा, क्रिस्टोबेलाइट बनेगा, परफेक्ट, ठीक है। अच्छा यहां से क्या बनना शुरू हो जाएगा, एल से एंसरटाइट बनना शुरू हो जाएगा, तो ये इसके अलॉन्ग चलेगा, ऐसे जाएगा ऐसे जाएगा ऐसे जाएगा, एंसराइड बन रहा है, एंसराइड बन। अच्छा रिएक्शन बताओ मुझे, टेल मी द रिएक्शन ऑन दिस लाइन, क्या रिएक्शन हो रही है फर्स्ट, हाँ यही बताओ पहले, व्हाट इज द रिएक्शन ऑन दिस लाइन। सब लोग देखो इधर, जो भी बन रहा है डायरेक्ट लिक्विड से बन रहा है, कोई रिएक्शन नहीं हो रही, यस और नो। तो एक लिक्विड है, लिक्विड वन, जिससे क्या क्या बन रहा है, पहले क्रिस्टलोब्राइट बन रहा था, अब एंसरटाइट भी बन रहा है, और एक लिक्विड टू हो जाएगा, क्योंकि रिएक्शन अभी किसी इनवेरिएंट पॉइंट पे नहीं पहुंची है, तो लिक्विड टू भी रहेगा, ये है रिएक्शन। समझ आया, सब कुछ लिक्विड से ही बन रहा है, कोई भी मिनरल रिएक्टेंट साइड पे नहीं है, आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ, कुछ भी रिएक्शन नहीं लिख सकते आप, राइट। क्रिस्टलोबलाइट और एंसेटाइट ये डायरेक्टली लिक्विड से बन रहे हैं, कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, मतलब ये जो क्रिस्टलाइजेशन है वो डायरेक्ट लिक्विड से हो रहा है, और ऐसा नहीं है कि एंसेटाइट केवल ऐसे ही बनता है अनिल, ऐसा जरूरी नहीं है कि लिक्विड से फॉस्फाइड मिलाओगे तो ही एंसेटाइट बनेगा, ये होता है, लेकिन लिक्विड से डायरेक्टली एंसेटाइट बन सकता है, ठीक है, कोई जरूरी नहीं है फॉस्फाइड होना चाहिए, फॉस्फाइड
फर्स्ट राइट होगा तो वो रिएक्ट करके बन जाएगा अगर वो उस पेरिटेक्टिक के टेम्परेचर पे है तो. यहां पे भी तो फर्स्ट राइट प्लस लिक्विड है तो यहां फर्स्ट राइट प्लस लिक्विड क्यों लिखा, सीधे आंसर राइट लिख देते. ऐसा नहीं होता ना, एक टेम्परेचर तक उसको जाना पड़ेगा तब जाके वो फिर जब एंसरटाइट क्रिस्टलाइज होने का टेम्परेचर आएगा तभी तो फर्स्ट राइट प्लस लिक्विड से एंसरटाइट निकलेगा. यस नो, पेरिटेक्टिक पहुंचना पड़ेगा ना उसके लिए. इज एवरीबडी ओके विद व्हाट आई जस्ट टोल्ड यू अबाउट दिस? चलो अच्छा मुझे बता दो, अब यहाँ के से हम इधर गए थे, इधर से फिर हम इधर गए थे, अब मुझे सही से बताना डी पे क्या रिएक्शन हो रही है. जस्ट टेल मी वॉट इज द रिएक्शन दैट इज गोइंग ऑन एट पॉइंट डी. परफेक्ट, दिस इज हाँ इशिका मानचेता इज करेक्ट. इशिका तुमने बस एक गलती करी है, क्योंकि ये इनवेरिएंट पॉइंट पे पहुंच गया है ना, तो ये रिएक्शन तब तक चलेगी जब तक लिक्विड खत्म नहीं हो जाता, तो लिक्विड टू नहीं होगा इसमें क्योंकि इसके आगे कहीं जाना नहीं है. राइट, हे भगवान अखम, वाई एंसरटाइट इज ऑन द रिएक्टेंट साइड, लिक्विड विल जस्ट फॉर्म एनऑर्थाइट, एंसरटाइट, क्रिस्टलोबर या ट्रिडिमाइट. एग्जैक्टली, दिस इज द रिएक्शन. इशिका तुमने यहां प्लस लिक्विड टू लिखा, वो यहां पे नहीं होगा क्योंकि दिस इज द इनवेरिएंट पॉइंट, लिक्विड विल फिनिश ऑफ फॉर्मिंग दीज थ्री. ओके, यहां पे लिक्विड क्यों बच रहा था इस लाइन पे, क्योंकि उस लिक्विड से एनऑर्थाइट बनता है ना, तो जब तक एनऑर्थाइट का कॉम्पोजिशन का टेम्परेचर नहीं आएगा तब तक वो लिक्विड रहेगा. नाउ दिस इज द लास्ट क्वेश्चन, आफ्टर दिस विल आई विल एंड द क्लास. Everybody, please tell me what will happen if the composition is here. This is my point Q. Away from enstatite. Yes, very correct. Manchita is correct because this is the field for enstatite. Away from enstatite. Correct. Because Q, because it is in the field of enstatite plus liquid. Right? So away from enstatite bana dete. इट विल हिट दिस लाइन. करेक्ट, अनिल ने जो रिएक्शन लिखी है वो सही लिखी है. एज यू गो फ्रॉम दिस पॉइंट, मतलब क्यू से जब आप ओ की तरफ जा रहे हो, तो फ्रॉम क्यू टू ओ वॉट रिएक्शन विल हैपन, वॉट रिएक्शन विल हैपन, लिक्विड वन विल फॉर्म एंसरटाइट प्लस लिक्विड टू. एवरीबडी ओके विद दिस रिएक्शन? भाई लॉजिकल है ना, एंसरटाइट की फील्ड में है तो एंसरटाइट बनाएंगे. इसके बाद वो क्या करेगा, दिस पॉइंट विल स्टार्ट टू मूव अलोंग दिस लाइन. यहां पे क्या रिएक्शन होगी ऑन लाइन ओडी, ओ से डी की तरफ जा रहा है, व्हाट विल बी द रिएक्शन ऑन लाइन ओडी? वेरी गुड मुनमुन, दिस इज एब्सोल्युटली गोल्ड, एकदम सही है, आप लोग बिल्कुल सही समझ गए हो जो मैं समझाना चाह रहा हूं. लिक्विड वन विल गिव एंस्टाटाइट प्लस क्रिस्टलोबेलाइट, टिल दिस पॉइंट क्रिस्टलोबेलाइट, और इसके बाद ट्रिडिमाइट. राइट, क्रिस्टलोबेलाइट प्लस लिक्विड टू. एग्जैक्टली, परफेक्ट परफेक्ट. अनिल सही है. Now finally tell me what will be the reaction at D. Mukta, correct. Akham plus liquid 2 also. Right? Because this is not a univariant point. You are on the line. Right? So plus liquid 2 also. Akham, are you following? Now finally tell me what will be the reaction. Deepak, tum bhi batao. What will be the reaction at point D? Final. Final answer. Ek baar likho, plus class khatam. Liquid plus ancetite plus tridymite plus anorthite. Liquid gives ancetite plus tridymite plus anorthite. Okay, one more. Liquid, ancetite, liquid, ancetite, liquid. Aap log samajh gaye. You have understood the ternary completely.
आई होप आप सबको मानशिता एंड एवरी वन हैव अंडरस्टूड दिस कंप्लीटली. आपको किसी भी पॉइंट पे रिएक्शन पूछने तो आप बता सकते हो, यस और नो? ऐसे आंख बंद करके कोई कहीं पॉइंट रख देगा ना इस पे, तो भी आप बता दोगे वहां पे क्या रिएक्शन हो रही है, यस और नो? दिस इज द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस यू शो. इतना लॉजिकल है टर्नरी डायग्राम, अब गलत हो ही नहीं सकता आपका ये, राइट? दिस इज द मोस्ट लॉजिकल डायग्राम यू विल एवर फाइंड इन वन ऑफ द ऑल द ग्राफ्स ऑफ इग्नियस, राइट? टुमारो आई विल टेल यू अबाउट दिस. दिस इज टर्नरी फॉर अ सॉलिड सॉल्यूशन. रिमेंबर एल्बाइट एनॉर्थाइट इज अ सॉलिड सॉल्यूशन, प्लेजियोक्लेस. सो इफ टर्नरी में पेरिटेक्टिक आ गया तो हमने देख, देखो तीनों अलग थे तो हमने देख लिया, पेरिटेक्टिक आ गया तो हमने देख लिया. अब उसी में अगर सॉलिड सॉल्यूशन आ जाता है तो वो भी देख लेते हैं कल, राइट? यस और नो? तो ये समझ में आया सबको? यस, कूल. सॉलिड सॉल्यूशन के कर्व पे अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, बट यू नेवर नो, अगला क्वेश्चन इसी पे हो सकता है, राइट? तो वी विल सी दिस टुमारो, ओके? चलो, टेक केयर एंड डू द टर्नरी क्वेश्चंस. जो आपको और क्वेश्चंस मिल रहे हैं, कहीं कहीं मिल ही जाएंगे आपको, प्लीज डू दोज क्वेश्चंस, राइट? आहा, जो डेली क्वेश्चंस आते हैं ना आपके जीआरपी में, रेगुलर प्रैक्टिस, सबको मिल गया है, उसमें क्वेश्चंस पिछले वाले होंगे, टर्नरी वाले मैं डाल दूंगा, तो डू इट, ओके? करना सब लोग. चलो, बाय, गुड नाइट, गुड नाइट एवरीवन.